नमस्कार जोहार, मैं हूँ श्रुति कुमारी और स्वागत है आपका कैंपस की इस कड़ी में। दूरदर्शन के इस कार्यक्रम में हम आपको झारखंड के अलग अलग कैंपस में लेकर जाते हैं और वहाँ पर अलग अलग विषयों के ऊपर बातचीत करते हैं। तो आज हम आपको लेकर आ गए हैं अमिटी यूनिवर्सिटी के कैंपस और यहाँ के बच्चों से और फैकल्टी से बात करेंगे सोशल मीडिया का जो असर आजकल यूथ पे पड़ रहा है उसके विषय में। सोशल मीडिया का क्या फ़ायदा यहाँ के बच्चे उठा पा रहे हैं, साथ में किस तरीके की परेशानियों का सामना उनको करना पड़ रहा है उसके विषय में बात करेंगे और फैकल्टी से ये भी समझेंगे कि फैकल्टी किस प्रकार ये मेक श्योर करती है कि वो अपने बच्चों को अवेयर कर सके, सामाजिक तौर पर अवेयर रख सकें स्टूडेंट्स को, यूथ को और बच्चों को कि सोशल मीडिया के क्या दो पहलू हो सकते हैं, किस तरीके से वो नेगेटिव भी हो सकता है और पॉजिटिव भी हो सकता है। तो आइए चलते हैं कैंपस के अंदर और बात करते हैं यहाँ के स्टूडेंट से, समझते हैं कि उनकी क्या सोच है इसके ऊपर और उनके ऊपर क्या असर पड़ता है सोशल मीडिया का। In terms of negative, I would say that it puts a bad image in the young people, as in to expect what the influencers are showing them instead of being in touch with reality, and it makes them insecure or like nervous about their own image and who they are. It sometimes leads to severe cases of them having personal doubts, which hinders their abilities to improve and further become a better person in life. And I think that social media is very good in terms of exponential growth for an individual. And it also helps us to get a lot of insight on different things, not only in academics, but also knowledge about different things, materials, sports, wildlife, a lot of different things. There should also be a restricted limit in which social media shall be used by the individual. The parents should also play a major role in limiting the time of social media, but if the person who is having the access to the mobile or tablets which they access social media through, they should have the enough mental maturity to understand that everything in a limit is balanced. Today we would be speaking about the topic like how time management has been so difficult after the influence and the indulgence of social media. So we all know ki hum jab bhi kuch important kaam karne ke liye apna phone use karte hain, phone uthate hain, whether it's studying for exams or whether we are studying for our academics or whether we are having a hard time searching for something important, all we end up doing is scrolling the notifications, checking the notifications every now and then we do that. This has made our life very, very, very complicated क्योंकि जहाँ काम 2 मिनट में होने वाला था वो काम अब 10 मिनट में हो जाता है और वो 10 मिनट कब रील स्क्रॉल करते करते 1 घंटा हो जाता है, वी डोंट अंडरस्टैंड दैट। सो देर आर अ लॉट ऑफ कॉन्स ऑफ हैविंग सोशल मीडिया एंड हाउ इट हैज़ इम्पैक्टेड आर लाइफ, डे टू डे लाइफ बेसिकली। बट देन टू कंक्लूड ऑन अ पॉजिटिव नोट, वी डू हैव सम पॉजिटिव attributes to social media impact as well, like ghanto news nahi dekhne padte, just by scrolling Instagram we find the hot topics, the important topics, just by scrolling the Instagram we can follow the trends. So social media does impact our life negatively, positively, both. It's on us how we take it and it's on us how well we manage it. Social media is a very powerful tool in increasing brand awareness and visibility among the youth. Like many people visited Zoka through the Instagram ads and the posts which we have done. Instagram, Facebook and WhatsApp kafi major role play karta hai in brand visibility aur promotion ke liye, jo har tarike ke hum log ads chalate hai wo reach out hota hai people ko in maximum numbers. I used to be an influencer. मेरा एक वीडियो बहुत वायरल गया था विच वॉज झारखंडी एक्सेंट। सो उसके बाद आई गॉट इन टू दिस बिकॉज आई गॉट टू नो कि कितना ज़्यादा यूथ राइट नाउ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर है और बिजनेसेस को हमारी कितनी ज़्यादा ज़रूरत है। तो लीविंग अ पार्ट द इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग थिंग, मैंने एक डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी स्टार्ट की जिसका नाम क्रिएटिव मार्क है और इसके थ्रू वी आर हेल्पिंग बिजनेसेस, उनको जिनको आइडिया नहीं है उन तक पहुँचने के लिए जिनको आइडिया है।
तो बहुत सारे ऐसे यूथ हैं जिनको बिजनेसेस पहुंचना चाहते हैं पर ड्यू टू लैक ऑफ कॉन्टैक्ट या कोई और चीज़ दे आर यूजिंग सोशल मीडिया टू रीच दैट यूथ. तो यस इट्स बेनिफिशियल फॉर इंफॉर्मेशन ऑल्सो एंड समटाइम्स इट्स लिटिल बट नेगेटिव पर आई थिंक इट्स मोर बेनिफिशियल. And apart from being a student, I'm a content creator. To make things easy, I'll break down three things in an easy way. How I use social media and how to use social media in the right way and what is the future of social media. So for me personally, social media is a platform to showcase my talent. It's a great platform. I feel like today we are living in a competitive world. If you don't tell that, hey, we are living in a jungle. If you don't say that, hey, my name is Tarun, I do this or I do that, you're probably not going to get noticed. So I personally used to showcase my talent. I got my first freelancing gig because of social media. And I feel that in future, the resume is going to fade away somehow because that's really not how you showcase your talent. If you put your content around social media, around what you do, around what is your interest, you will eventually find someone who will help you to find jobs around what you like to do. तो जैसा कि हम जानते हैं कि एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, कुछ पॉजिटिव तो कुछ नेगेटिव. आप कहो तो हम आपको सोशल मीडिया के 10 एडवांटेज गिना दें और आप कहो तो हम सोशल मीडिया के दर्जनों डिसएडवांटेज गिना दें. सोशल मीडिया, चलो अब इसे ना एक एग्जांपल से समझते हैं. नेल कटर होता है ना, हम नेल कटर यूज़ करते हैं हम लोग नेल को कट करने के लिए, बट उसमें एक छोटा सा नाइफ भी रहता है. बट काफ़ी लोग ना वो उसे यूज़ करते हैं दूसरों को हर्ट करने के लिए. ठीक है, अब वो हर्ट करने के पर्पस से तो नहीं बनाए. सेम इसी तरीके से टेक्नोलॉजी भी किसी गलत चीज़ के लिए नहीं बनाए. हर एक चीज़ का इन्वेंशन होता है कि वो हम लोगों को, हम ह्यूमंस को, ह्यूमंस के काम को ईज़ कर दे और हम लोगों को वो आगे डेवलपमेंट करने में हेल्प करे. बट काफ़ी लोग इसे गलत तरीके से भी यूज़ करते हैं और अच्छे तरीके से. आई एम अ इन्फ्लुएंसर और अगर मैं पर्सनली अपना एक्सपीरियंस बताऊं तो हम जैसे आर्टिस्ट लोगों के लिए सोशल मीडिया ना एक प्लेटफॉर्म है. मैं झारखंड के गिरिडीह से बिलोंग करती हूँ जो एक काफ़ी छोटा शहर है. वहाँ पे हम जैसे लोगों को ना जल्दी प्लेटफॉर्म नहीं मिलता है, बट थ्रू सोशल मीडिया मुझे प्लेटफॉर्म मिला और अब वो अंकिता जो सिर्फ एक अंकिता थी उसके नाम के पीछे अंकिता वॉइस ओवर आर्टिस्ट जुड़ने लग गया. तो ऐशी सेड कि एवरी कॉइन हैज़ टू साइड्स. तो शी सेड कि इट्स पॉजिटिव, बट फ्रॉम माई पी ओ वी पॉइंट ऑफ व्यू, इट फॉर मी द स्टेप्स यू केम ना, इट गोज़ अप एज वेल एज गोज डाउन. सो इट डिपेंड्स ऑन अस विच स्टे वी वॉन्ट टेक, टू गो अप और टू गो डाउन. सो द मीन्स इट्स गुड एक्चुअली, शी इज़ अ इन्फ्लुएंसर, शी इज़ डूइंग अ गुड वर्क. But rather than that, do you face negative commenting? Obviously. So that's what I'm talking about, the negativity. Whether you be so nice, a shining star, but people will try to cover you up. Not because of they're seeing your content or what, they're jealous of you. They don't want to see you growing. And we girls, we want to prove, like, of course, we don't need anything. Like, there is nothing like a nepotism for us here. We are here from a very small place, Hazaribagh. From Hazaribagh to a very small place, we have came here to make something of us out. So of course, I fear in social media. My parents don't allow me to make a Facebook account, as I made them understand that there are many perks of it. I can do many good things of it. But my father is always on a sense like, is it safe? Beta, theek hai na tere liye wo. So that, because he knows it well and I can't cut his talk on every way. So of course, it's good to me when I'm far from my home and my father wants to send me some money, it's good for me. But at the same time, when I do want to do a payment and it's not accepting for me, then I'm only the person who like, what is this? The net is not working. So of course, every coin has two sides. The stair goes up and down. So the topic is impact of social media on your development. सो आई बिंग अ ट्रैवल ब्लॉगर. सो मेरे को ट्रैवलिंग करना बहुत पसंद है. उससे मेरे को व्लॉगिंग भी, हम यूट्यूब में व्लॉगिंग भी करते हैं, तो उससे मेरे को एक मेंटल पीस मिलता है कि मेरे को बहुत अच्छा लगता है व्लॉगिंग करने से. एंड उसके बाद फिर सोशल मीडिया में उसको अपलोड करते हैं उसके, और दूसरा लोग जो सोशल मीडिया पर ऑलरेडी है वो लोग से सीखते हैं कैसे एडिट करना है, कैसे करना है, तो वही मेरे को बहुत अच्छा लगता है वो चीज़ करने में. फिर जैसे मैं UPSC एस्पिरेंट भी है, तो मेरे को जैसे अगर मेरे को जैसे न्यूज़पेपर रोज़ पढ़ने वाले मेरे को टाइम नहीं मिलता है, तो इंस्टा में खोल लेते हैं. इंस्टा में कुछ वैल्यूबल इन्फॉर्मेशन रहता है, कोई IAS रहता है जो LinkedIn पे भी है, तो उसमें इन्फॉर्मेशन गेन कर सकते हैं. तो वैसे सोशल मीडिया हम लोग को बहुत हेल्प करता है इस चीज़ के लिए भी. फिर हम लोग को जैसे क्रिएटिविटी, जैसे हम लोग बैडमिंटन कोई भी स्पोर्ट्स खेलते हैं, तो हम लोग को कुछ भी इंप्रूवमेंट करना होता है डायरेक्टली, हम सोशल मीडिया के थ्रू हम लोग उसको इंप्रूव भी कर सकते हैं अपना.
फिर हम लोग को इन्फॉर्मेशन कुछ भी चाहिए होता है, तो हम लोग को जैसे गूगल में बहुत लेट इन्फॉर्मेशन अपडेट होता है, वैसे ही सोशल मीडिया में बहुत जल्दी अपडेट हो जाता है, तो हम लोग अगर थोड़ा सा भी स्क्रॉल करेंगे तो वो बहुत हम लोग को ईजिली अवेलेबल हो जाता है, तो ये सब उसका प्रोस हो गया। एंड कॉन्स का बात करें तो जैसे हम पर्सनली क्या यूज़ करते हैं कि अगर इंस्टा में हम लोग रील्स चला रहे हैं तो लोग रेगुलरली बहुत देर तक यूज़ कर रहे थे, तो हम क्या फैसिलिटी की है कि 10 मिनट के बाद वो ब्रेक हो जाएगा, कि आपके पास मैसेज आएगा कि आपको अब ब्रेक लेना चाहिए, तो वो बहुत अच्छा फीचर है। यूट्यूब इंस्टा सब जगह ये प्रोवाइड होता है कि आप एक ब्रेक लेके यूज़ करोगे तो सोशल मीडिया बहुत हेल्प करता है। तो ये है कि एडवांटेज डिसएडवांटेज दोनों चीज़ें हैं, लेकिन आप उसको किस तरीके से यूज़ करें वो ज़्यादा मैटर करता है। आज हमने काफ़ी बच्चों से बात करी और समझा कि जब हम सोशल मीडिया की बात करते हैं तो उसका क्या असर उनके जीवन पे पड़ता है। तो कहीं कुछ बच्चों ने हमें ये बतलाया कि कैसे उनके बिजनेस में उनको काफ़ी हेल्प हुआ है, साथ ही वो बहुत कुछ सीखते हैं। जब हम टॉपिक्स की बात करते हैं, अगर उनको क्लासेस में कोई चीज़ समझ में नहीं आती है तो उनके लिए बड़ा आसान हो जाता है सोशल मीडिया पे जाकर सोशल मीडिया की हेल्प लेना। पर साथ ही हमने बहुत नेगेटिव एस्पेक्ट पे भी बात करा कि जब हम सोशल मीडिया जो है वो बहुत ही डिप्रेसिव हो सकता है, लोनलीनेस का शिकार हो जाते हैं बच्चे जब उसमें कॉन्टिन्यूसली घुले रहते हैं। टाइम मैनेजमेंट का एक इशू है जो बार बार आता है, क्योंकि वो जाते तो सोशल मीडिया पे कुछ और ढूंढने हैं, पर वो जो डिस्ट्रैक्शन क्रिएट होती है सोशल मीडिया से वो काफ़ी हानिकारक हो जाता है। पर अब हमको ये समझना है, मुद्दे की बात तो हो गई कि आखिर नुकसान क्या है, फ़ायदा क्या है, पर जब जो नुकसान है उसकी भरपाई के लिए हम क्या कर सकते हैं, हम किस प्रकार लोगों को जागरूक कर सकते हैं सोशल मीडिया के यूजेज के प्रति। सोशल मीडिया आज के दिन में एक बहुत चर्चित विषय है। वी एज प्रोफेसर्स जो हमने ये ठाना है कि हमें सोसाइटी को इम्प्रूव करना है, इन्हांस करना है, उनको नॉलेज देना है नए चीज़ों के बारे में, तो जो हमारे बच्चे हैं इस यूनिवर्सिटी में हम उन्हें सिखाते हैं किस तरह से वो कोई भी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी हो, जैसे सोशल मीडिया आजकल है जिसमें लिंक्डइन है, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, इस नए टेक्नोलॉजी को किस तरह वो अच्छे चीज़ों के लिए यूज़ कर सकते हैं। कोई भी टेक्नोलॉजी जैसे होता है उसके कुछ अच्छे यूज़ होते हैं लेकिन वो आपके लिए हानिकारक भी हो सकते हैं। तो हम बच्चों को समझाते हैं कैसे वो लिंक्डइन जो एक बहुत ही फेमस प्रोफेशनल सोशल साइट है उसके थ्रू वो नए अपॉर्चुनिटीज़ जान सकते हैं, जैसे कौन सा नया इंटर्नशिप है, प्लेसमेंट ऑफर्स कहाँ हैं, CEOs, VPs से कैसे कनेक्ट कर सकते हैं, हम रांची जैसे शहर में रह के US के किसी बड़े CEO से कैसे डायरेक्टली गाइडेंस ले सकते हैं, उनको मेंटर बना सकते हैं, तो ये सारे चीज़ों के बारे में बताते। प्लस जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, जो मैनेजमेंट के स्टूडेंट्स हैं, उनको हम सिखाते हैं कैसे वो इंस्टाग्राम एंड फेसबुक के थ्रू एज इन्फ्लुएंसर्स दे कैन अर्न देयर पॉकेट मनी सिटिंग एट होम, एंड आप अपने इन्फ्लुएंसर बन के भी सीख सकते हैं। अवेयर क्वेश्चन इज कि हाउ सोशल मीडिया इज इन्फ्लुएंसिंग टू यूथ। तो इट इज़ अकॉर्डिंग टू मी देर इज प्रो एंड कॉन्स ऑफ एवरी थिंग, ना हर चीज़ का एक एडवांटेज है, डिसएडवांटेजेस है। देर आर वेरियस एडवांटेजेस ऑफ दिस टॉपिक, क्योंकि एज अ टीचर, एज अ प्रोफेसर आई कैन फाउंड इवन मेरे को बहुत हेल्प होती है सोशल मीडिया से, क्योंकि वी आर यूजिंग When we were student 10 years back, तो हम लोग भी बहुत ज़्यादा यूज़ करते थे सोशल मीडिया। सबसे पहली तो बात है कि आपको कुछ समझ नहीं आता, टॉपिक नहीं आता समझ में क्लास में, तो यू कैन गूगल इट, है ना। आप यूट्यूब पे बहुत सारे लॉट्स ऑफ वीडियोज़ कंटेंट्स हैं जो हम लोग यूज़ कर सकते हैं, जो हमारे यूथ यूज़ करते भी हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा शायद इन्वॉल्व नहीं भी हो रहे लेक्चर्स में, क्योंकि उनको पता है कि वी कैन फाइंड इट, है ना, हमको लेक्चर्स कहीं ना कहीं मिल जाएगा, सारे कंटेंट्स मिल जाएंगे, उनको भी पता है। टीचर्स अगर यूज़ कर रहे हैं सेम पैटर्न तो वो गूगल कर सकते हैं, दे आर वेरी फेमिलियर, हमसे ज़्यादा वो लोग यूथ जो है हमारे हमसे ज़्यादा फेमिलियर हैं, तो इट हेल्प्स। जो सोशल मीडिया है वो बहुत हेल्प करती है, विजुअलाइजेशन देती है, क्योंकि पहले हम लोग क्या था, हम लोग सिर्फ बुकिश नॉलेज हमारे को थी, हम लोग बहुत विजुअलाइज नहीं कर पाते थे, वीडियोज़ नहीं थे। अभी क्या है कि वीडियोज़ है, प्रैक्टिकल्स आर ऑल्सो अवेलेबल एज अ वीडियो, तो बहुत अच्छे से कंसेप्ट कैन क्लियर वेरी क्लियरली थ्रू दिस मीडिया। बट देयर डिसएडवांटेजेस, देयर आर लॉट्स ऑफ डिसएडवांटेजेस ऑल्सो, लाइक अब क्या है कि अगर इतने सारे रील्स हैं, इतने सारे कनेक्शंस हैं, इतने सारे डाइवर्जेंस हैं, कि अगर हम जाते हैं पढ़ने के लिए, लेकिन हमने सोचा कि हमारे साथ भी इवन होता है कि एक फोल्डर है फेसबुक का तो वो खुल जाता है, एक फोल्डर है आउटलुक का, लिंक्डइन का, तो वो भी हम खोल देते हैं, हम कनेक्शंस ढूंढते हैं, रील्स देखते हैं, तो हमारा इंटेंशनली और अनइंटेंशनली, इंटेंशंस तो नहीं होता बट स्टिल जब भी हम लोग खोलते हैं फेसबुक, रील्स अच्छा लगता है तो हम लोग स्वाइप करने लगते हैं।
हम देख रहे हैं कि सोशल मीडिया अभी मोबाइल के माध्यम से सभी के हाथों पर पहुंच चुका है। मोबाइल एक क्रांति की तरह सबके हाथों में आई है, अफोर्डेबल हो चुकी है मोबाइल, और मोबाइल के थ्रू सोशल मीडिया अब हर कोई चला रहा है, वो किसी भी वर्ग का हो, चाहे वो पढ़ा लिखा हो, कम पढ़ा लिखा हो या बिल्कुल अनपढ़ हो, उसके हाथ में भी मोबाइल है। अब इसके कुछ अगर मैं नेगेटिव एस्पेक्ट की बात करूँ तो नेगेटिव एस्पेक्ट्स तो ये हो सकते हैं कि सोशल मीडिया पर ट्रॉलिंग्स हम देखते हैं, जो कि मेंटल हेल्थ के लिए एक इशू बनकर खड़ा हुआ है, जहाँ पे लोग एक दूसरे को ट्रॉल करते हैं एक पर्दे के पीछे छुपकर, फेक आईडी बनाकर, और जो जिनको ट्रोल करते हैं उनके लिए एक बड़ा दुविधा हो जाता है, वो डिप्रेशन के शिकार हो सकते हैं। दूसरी बात हम ये भी देखते हैं कि जब सोशल मीडिया का एस्पेक्ट्स पे हम बात करते हैं तो सोशल मीडिया में अगर मैं फ़ोटो को ही ले लूँ तो जो फ़ोटो अपलोड होते हैं, लोग 50 फ़ोटो खींचेंगे, अपने खुशी के समय के पिक्चर्स अपलोड करेंगे, उसमें भी काफ़ी सारे फिल्टर्स डालेंगे, और जो सच्चाई है वो ये है कि हम एक दूसरे से कंपेयर करना शुरू करेंगे, कौन अच्छा है कौन ख़राब है, दूसरे का लाइफ वो बहुत खुश है और हम दुखी हैं, तो ये एक बड़ा दुविधा वाला सिचुएशन पैदा कर देता है। क्योंकि हम जो सोशल मीडिया में देखते हैं वो सभी जितने भी यूज़र्स हैं उसके खुशी के पल को ज़्यादा हम देखते हैं, कोई अपने गम या अपने रोज़मर्रा के स्ट्रेस को शेयर नहीं करता, तो जिससे क्या होता है कि हमें ये लगता है कि हर कोई खुश है और हम दुखी हैं। जबकि जब हम ये पोस्ट करते हैं तो हम भी सिर्फ अपना खुशी वाला पार्ट ही शेयर कर रहे होते हैं, तो इससे हमें बच्चों को और हमें इवन एज एडल्ट हमें ये सोचना होगा कि हम इस चीज़ को कैसे अपने आप को पॉजिटिविटी में कन्वर्ट करें। और जैसे हम बात करें अपने कोर्स करिकुलम की, तो हमारा एक सब्जेक्ट है सोशल मीडिया मार्केटिंग, एक सब्जेक्ट हम पढ़ाते हैं, उसके थ्रू हम ये पढ़ते हैं कि सोशल मीडिया किस तरीके से मार्केटिंग के लिए आज के डेट में इस्तेमाल हो रहा है और उसका कैसा पॉजिटिव इस्तेमाल कर रहे हैं। So the impact of social media on student is has very different perspectives. First perspective is that students are aware about many things that are going around in and around them. They are aware about the negative things also. They are aware about the positive things also. For example, if suppose there is a hackathon going on at any part of the country, they are aware about that because of the social media. But student needs to understand that where they have to invest their time, their energy, and if they want to utilize the positivity of the social media, they can definitely get indulged into the right things. And if they don't understand and somehow they are more stuck to this social media and get involved into unnecessary thing, then it is going to definitely bring wrong impacts on our student. So the only motivation or the only guidance that they require from us is that they should be motivated from the faculty, and we as the faculties from MIT group tries to make them understand that what is important, what is the direction they need to focus on so that they can develop their career in a right direction. ये जो मुद्दा है जिस पे मैं बोलना चाहता हूँ कि सोशल मीडिया को आज के जो यूथ हैं वो किस तरह से लेते हैं, लेकिन मेरा अपना मानना है एक टीचर की तरह कि इसको हम इस नज़रिए से, इस लेंस से ना देखकर ये देखें कि क्या कहीं इसमें एजुकेशन का रोल आता है। यकीन माने एजुकेशन का ही रोल आता है। सोशल मीडिया से अगर हम एजुकेशन बाहर कर दें तो उसमें कुछ भी नहीं बचता सिवाय सेल्फी और रील्स बनाने के। सोशल मीडिया एक टूल है, आप यूं कह लें या यूं समझ लें कि एक सोर्ड, आपको एक पावर मिल रही है, लेकिन उस पावर के साथ साथ एक रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आती है। आपको ये समझना होगा कि आपके रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या हैं, आपके दायरे क्या हैं। जैसे जब हम अधिकारों की बात करते हैं तो ये अधिकार आपको मिलता है संविधान से, लेकिन उसी के साथ साथ आपको ये भी
समझना चाहिए कि आपके कुछ कर्तव्य भी हैं। बिल्कुल ठीक उसी तरह सोशल मीडिया का इस्तेमाल अगर हम एजुकेटेड होकर करें, एक दायरे में रह के करें, और सबसे इम्पॉर्टेंटली प्रोडक्टिव वे में करें कि उसका जो आउटकम हो वो प्रोडक्टिव हो। देखिए, आज के दिन में जो सोशल मीडिया जो है उसकी आप दो पहलू है, एक पहलू गुड इम्पैक्ट और दूसरी पहलू है बैड इम्पैक्ट। हर एक बैड इम्पैक्ट में गुड इम्पैक्ट और गुड आउटकम छिपी हुई रहती है। हमें एज ए एजुकेशन एजुकेशनिस्ट एज एन एकेडमिशियन हमें ये देखना होगा कि जो यंग माइंड्स होते हैं वो यंग माइंड्स आप यूनिवर्सिटी लेवल पर ना देखें, स्कूल लेवल पे देखें, स्कूल लेवल से नीचे फिर प्राइमरी लेवल पे देखें। हर एक लेवल पे हमें बच्चों को एजुकेट करना पड़ेगा, और अगर हमने बच्चों को सही से एजुकेट कर दी और सोशल मीडिया की प्रॉस एंड कॉन्स को बताया ठीक से, तो आज के दिन में जो हमारी यूथ जो विकसित भारत का एक जो विजन हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने देखा है और उन्होंने डिसाइड किया है, इस विजन में अगर हम सोशल मीडिया को देखें और सोशल मीडिया को अगर राइट अप्रोच में एजुकेट करें अपने यूथ को, तो मुझे लगता है कि आने वाले दिन में जो इंडियाज़ की 140 करोड़ जो पॉपुलेशंस है इंक्लूडिंग 70 इयर्स एजड पीपल और 5 इयर्स यंग पीपल यंग चाइल्ड, एवरीबडी इज़ हैविंग ओन इम्पैक्ट एंड दे कैन डू द मिराकल इन द सोसाइटी। आज के दिन में हम सोशल मीडिया को हम एज ए पेरेंट हमेशा एक चीज़ से देखते हैं कि वो फेसबुक पे है, वो इंस्टा पे है, वो लिंक्डइन में है, वो ट्विटर पे है, बट आप जब गूगल के थ्रू आप जब किसी भी क्रोम वेब क्रोम के थ्रू आप देखें, तो आज के दिन में जो 7-8 साल के बच्चे हैं वो भी इतने स्मार्ट हो गए हैं कि अपनी जो एजुकेशन है वो एजुकेशन को वो टीचर की ज़रूरत नहीं है, दे आर गोइंग टू एजुकेट देमसेल्फ थ्रू द सोशल मीडिया। मैं डालू ताल पे भंगड़ा, तू भी गिद्धा पाले, चले रंग जमा दे हमके बने सभी मत वाले। बैल जैसे धूल उड़ा के सींग उठा के तुम भी नाचो, बाजे जम के ताल ढोल बेटा राजू उड़ के नाचो, हीरो से भी तेज कोई कर सके जो बेद नाचो, अस्तबल में घोड़े जैसे पाक टोर छोड़ नाचो, इतनी जो तो रोट मोटा मिर्च खा के ऐसे नाचो। तो आज हम आपको लेकर आए थे एमिटी यूनिवर्सिटी, और यहाँ हम बात करने वाले थे यहाँ के स्टूडेंट्स और फैकल्टी से इस विषय पर कि सोशल मीडिया का क्या इम्पैक्ट होता है उनकी लाइफ्स पे, यूथ के ऊपर क्या इम्पैक्ट होता है, क्या असर पड़ता है, क्या ये पॉजिटिव है, क्या ये नेगेटिव है। पूरी कॉन्वर्सेशन के बाद हमने ये समझा कि इसके बहुत सारे पहलू हैं, दो पहलू हैं खास करके कि नेगेटिव भी है पॉजिटिव भी है। जैसा बच्चों ने हमें बताया कि जब वो अपने कॉलेज में होते हैं तो उनके लिए ना छोटे छोटे बिजनेसेस आजकल के बच्चे काफ़ी करते हैं, उसमें सोशल मीडिया एक बहुत पॉजिटिव तरीके से निकल के आता है, जहाँ पर वो एडवर्टाइज़ करना सीखते हैं, साथ में अपनी बातें जो है वो सोशल मीडिया पर वो दुनिया की तरफ रख सकते हैं। बट उसका दूसरा पहलू ये है कि जब लोग इन्फ्लुएंसर बनने की तरफ जाते हैं सोशल मीडिया पे, साइबर बुलिंग और ट्रोलिंग जैसी चीज़ों का भी सामना उनको करना पड़ता है। कई बार अवेयरनेस नहीं होने के कारण माइनर्स भी साइबर बुलिंग करते हैं और कई बार उसका शिकार भी बनते हैं। तो जो हमने पूरी बातचीत करी उससे हमें ये समझ में आया कि सोशल मीडिया का सही इस्तेमाल होना बहुत आसान है, गलत इस्तेमाल होना उससे भी ज़्यादा आसान है, पर हमको ये समझना ज़रूरी है कि एक जो अवेयरनेस है, एक जो एजुकेशन है वो कितना ज़रूरी है। कि जब छोटे बच्चे सोशल मीडिया यूज़ करते हैं उन्हें पता नहीं होता है कि क्या सही है उसमें क्या गलत है, तो जब हम उसको एक करिकुलम का पार्ट बनाते हैं, स्कूल्स में उसके बारे में बात करते हैं, सोशल मीडिया के अच्छे
चीज़ों के बारे में बताते हैं कि किस तरीके से इसका सही इस्तेमाल किया जा सकता है और किस तरीके से ये यूथ के ऊपर, बच्चों के ऊपर एक बहुत ही हानिकारक चीज़ की तरह देखा जा सकता है। आज हमने बहुत सारी चीज़ें समझी और अब हम आपसे मिलेंगे अगले हफ्ते किसी नए कैंपस में किसी नए टॉपिक के साथ, उसके ऊपर बात करने। तब तक के लिए जोहार, नमस्कार।